हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ प्लस में। और आज फिर हम आपके सामने हाजिर हैं एक नया मेडिसिन, एक नया ड्रग लेकर। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं बेनाडिल सिरप के बारे में। बेनाडिल सिरप के क्या-क्या यूजेज़ हैं, क्या-क्या उपयोग हैं, क्या-क्या इसके डोजेज़ हैं और इसको लेते समय क्या-क्या सावधानी रखना चाहिए और इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हैं, ये सारी जानकारी आज हम आपको देने जा रहे हैं। तो दोस्तों, कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से अवश्य परामर्श करें और उसकी एक्सपायरी ज़रूर देखें। दोस्तों, जॉनसन एंड जॉनसन फार्मा की बनाई हुई ये दवा है, मेडिसिन है बेनाडिल कफ सिरप, बेनाडिल सिरप। और ये 3 पैकेट में मार्केट में अवेलेबल है। 450 ml 238 के साथ अवेलेबल है एमआरपी के साथ, और 150 ml 82 रुपये की एमआरपी के साथ अवेलेबल है, और 50 ml 60 रुपये की एमआरपी के साथ मार्केट में अवेलेबल है। दोस्तों, ये बहुत ही फेमस, बहुत ही बहुचर्चित खांसी की दवा है। किसी भी केमिस्ट से, किसी भी दवा की दुकान से बहुत ही आसानी से आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, अगर इसके कंटेंट की फ़ॉर्मूले की बात करें तो डेक्स्ट्रोमिथोफैन 14.08 ml इसमें अवेलेबल है। अमोनिया क्लोराइड 138 ml इसमें अवेलेबल है, और सोडियम सिट्रेट 57.03 ml इसमें अवेलेबल है। और दोस्तों, आइए बताइए कि ये काम क्या-क्या करती है, किन परेशानियों में, किन तकलीफ़ों में इसको यूज़ किया जाता है और किन परेशानियों में, किन बीमारियों में डॉक्टर इसको लेने के लिए एडवाइस करते हैं, सलाह देते हैं। जैसे कि सूखी खाँसी, कफ, ज़ुकाम, सर्दी, खराश, रनिंग नोज़, नाक का बहना, नाक से पानी, नाक जाम होना, आँखों से पानी आना, गले में दर्द होना, छींकों का बार-बार आना, काली खाँसी, इसे कुकर खाँसी भी बोलते हैं, एलर्जी है या फिर एलर्जिक सिम्पटम जो भी दिख रहे हैं, इन कंडीशन में डॉक्टर इसको लेने के लिए सलाह करते हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा खाँसी हो रही है, खाँसी रुक नहीं रही है। जी हाँ, खाँसते-खाँसते पेट में दर्द होने लगता है। उस काली खाँसी में भी इसको लेने के लिए डॉक्टर लोग सलाह करते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये पूर्ण रूप से कफ सिरप है। जी हाँ, आइए बेनाडिल की खुराक और डोज़ के बारे में आपको बताते हैं कि किस प्रकार लेना चाहिए, कितनी उम्र के लोगों को कितनी लेना चाहिए। जी हाँ, कृपया याद रखें कि रोगी हर रोगी और उसका मामला अलग हो सकता है, इसलिए रोग दवाई देने के तरीके, रोगी की आयु, रोगी का चिकित्सा इतिहास और अन्य कारकों के आधार पर बेनाडिल की खुराक अलग हो सकती है। जैसे कि वयस्क 10 ml सुबह, 10 ml शाम, बुज़ुर्ग 10 ml सुबह, 10 ml शाम, और किशोरों को भी 10 ml सुबह, 10 ml शाम, और अगर बच्चे हैं तो उनको 5 ml सुबह, 5 ml शाम। और वैसे बच्चों की किड्स बेनाडिल अलग आती है, वो भी आप इसको दे सकते हैं। और अगर ज़्यादा खाँसी हो रही है, ज़्यादा दिक्कत है, तो 3 टाइम भी आप इसको ले सकते हैं, सुबह, दोपहर, शाम, 4-4 घंटे के अंतराल से। जी हाँ दोस्तों, और आइए बताते हैं किन लोगों को यह लेना चाहिए, किन लोगों को यह नहीं लेना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, अगर गर्भवती महिलाएँ हैं तो उनको यह नहीं लेना चाहिए। इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं और उसको लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से अवश्य परामर्श करना चाहिए। जो महिलाएँ बच्चों को स्तनपान कराती हैं, दूध पिलाती हैं, उनको भी यह नहीं लेना चाहिए और इसको लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से अवश्य सलाह लें। किडनी पेशेंट हैं, उन पर भी इसके हानिकारक प्रभाव दिख सकते हैं। लीवर पेशेंट हैं, ले सकते हैं। इसको लेने से कोई ज़्यादा परेशानी उनको नहीं होगी और ना ही इसके ऐसे कोई दुष्प्रभाव दिखेंगे। हृदय पेशेंट को भी यह दुष्प्रभाव दिखा सकती है। अगर यह प्रभाव मामूली हो तो कोई समस्या नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ज़्यादा अगर दिक्कत समस्या हो रही है तो इसका उपयोग बंद कर दें और अपने डॉक्टर से सलाह लें। इन बीमारियों से ग्रस्त हो तो बेनाडिल का सेवन ना करें और अपने डॉक्टर से सलाह लें। डिप्रेशन, लीवर रोग, पार्किन पार्किंसन रोग, दमा, हृदय रोग, गुर्दे का कैंसर आदि रोग से अगर पीड़ित हैं तो फिर आप इसका सेवन ना लें और अपने डॉक्टर के परामर्श से, अगर डॉक्टर एडवाइस कर रहे हैं, सलाह कर रहे हैं, तो आप ले सकते हैं। अच्छा, कुछ लोगों के दिमाग में ऐसा चलता है दोस्तों, ये सोचते हैं कि कहीं इसको लेने से आदत तो नहीं बन जाएगी, कहीं इसके हम आदी तो नहीं हो जाएंगे। तो दोस्तों, इसको लेने से पहले अपने डॉक्टर से अवश्य परामर्श करें, इसकी आदत बन सकती है। गाड़ी चलाते समय या फिर भारी मशीनरी में काम कर रहे हैं, ड्राइवर हैं, तो इसको नहीं लेना चाहिए। इसको लेने से आपको आलस आ सकता है, झपकी आ सकती है, नींद भी आ सकती है। यह लेना खतरनाक साबित हो सकता है। और
इसको लेने से पहले एक बार अवश्य डॉक्टर से परामर्श करें। जो लोग शराब पीते हैं, कई लोगों के क्वेश्चन रहते हैं कि सर कहीं शराब पीते हैं, कहीं इसको लेने से कोई नुकसान तो नहीं होगा? तो इसके घातक परिणाम सिद्ध हो सकते हैं। यह लेना घातक सिद्ध हो सकता है, इसलिए अपने डॉक्टर से अवश्य परामर्श करें। अगर साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो कॉन्स्टिपेशन, पेट खराब होना, लैट्रिन साफ ना आना और धुंधला दिखाई देना, मुँह सूखना और चक्कर आना और रैशेज़, खुजली वगैरह होना, शरीर पर लाल दाने चकत्ते होना, ऐसे कोई इनमें से कोई भी लक्षण अगर दिख रहे हैं तो समझ लीजिए कि ये इसका दुष्प्रभाव हो रहा है, साइड इफ़ेक्ट हो रहा है। तुरंत इसका सेवन बंद कर दें और अपने डॉक्टर से अवश्य परामर्श करें। तो दोस्तों, ये थी बेनाडिल सायरप के बारे में जानकारी। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल हेल्थ प्लस को सब्सक्राइब करें। और किसी दवा, किसी मेडिसिन के बारे में अगर जानकारी चाहते हैं तो मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा आपको जानकारी देने की। ठीक है दोस्तों, अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, स्वच्छ रहिए, अपने आस-पास सफाई रखिए। फिर किसी वीडियो में, फिर किसी नए मेडिसिन के साथ, किसी नए ड्रग के सामने आपके सामने हाज़िर होऊँगा। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।